पीछा छोड़ सकती हो। ये क्या बोल रहे हो तुम? मुझे ये नहीं चाहिए। तो क्या चाहती हो? तुम्हारे साथ डुएट गाना गाऊं? बैंड वाला लगता हूं तुम्हें? अरे वो देखो, वहाँ एक बहुत अच्छा ढाबा है। वहाँ की तंदूरी मस्त है। ढाबा? चलो ना, वो तंदूरी में एक्स्ट्रा बटर भी डालता है। अच्छा, यहाँ पे रुक। चलो चलो, नहीं तो जगह नहीं मिलेगी। तब मेरे लिए भी एक पार्सल लेकर आना। अबे नौकर तू है कि मैं हूँ? उस लड़की का स्क्रू ढीला है। चल गाड़ी निकाल। मुझे ये वाला चाहिए। ये सब करके तुम्हें मजा आ रहा है? हाँ, बहुत मजा आ रहा है। आओ ना, मेरे पास बैठो। तो चिकन की खुशबू सच में अच्छी है। एक बाइट ले लो। मैं बाहर की चीजें नहीं खाता हूँ। एक बार खाकर तो देखो, कुछ नहीं होगा। ये जगह तो 3 स्टार भी नहीं है। कोई नहीं देख रहा है। मिर्ची ज्यादा हो गई क्या? मेरे ख्याल से तो इतना तीखा नहीं था। मुझे मेरी माँ की याद आ गई। वो हमारे लिए ऐसी तंदूरी लाती थी। हम लोग बहुत ज्यादा गरीब थे, इसलिए एक लेग को 3 लोग खाते। उसी दिन मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं इतने पैसे कमाऊंगा कि वो। तो तुमने बहुत पैसे कमाए? मैंने डिसाइड किया कि इतने पैसे कमाऊंगा कि दुनिया की कोई भी चीज खरीद सकूं। पर खुशी नहीं मिल सकती है। मेरे पास इतना पैसा है कि मैं खुशी भी खरीदूं। मुझे एक बात बताओ, पैसे का क्या फायदा जब आप उसका सही इस्तेमाल नहीं कर सकते? और ये बताओ, इतने सारे पैसों का करोगे क्या? तुम मुझे पैसों की अहमियत सिखाओगी? तुम समझ नहीं रहे हो। मैं तुमसे क्या कहने की कोशिश कर रही हूँ।